तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू फार्मानिज्म चैनल। आज की इस वीडियो में जानेंगे कफ सिरप के बारे में। पूरी जानकारी लेंगे कि किस तरह से काम करती है, कफ सिरप होता क्या है और किस चीज़ में ये यूज होता है और कितना डोज लिया जाता है। ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और जान लेते हैं कि ये एक नाम इसका और क्या है। एंटीटैसिव। एंटीटैसिव मतलब जो कि कफ रहता है हमारे लैरिंक्स में, हमारे जो विंड पाइप है हमारी, उसके अंदर वो रिमूव कर देती है सिरप जब भी हम लेते हैं। ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि वाई डू वी कफ, हम खांसते क्यों हैं। ठीक है, खांसना एक जो कि हमें अच्छा तो नहीं लगता, पर एक तरह से हमारा रिफ्लेक्स बॉडी का स्पॉन्टेनियस रिफ्लेक्स। ए कफ इज ए स्पॉन्टेनियस रिफ्लेक्स व्हेन थिंग्स सच एज म्यूकस जम्स और डस्ट इरिटेट योर थ्रोट। जब भी हमारे थ्रोट के अंदर म्यूकस या फिर जम जाता है या फिर अड़ जाता है, तो स्पॉन्टेनियस रिफ्लेक्स होता है हमारी बॉडी का, जो कि उसे खांसने के थ्रू बाहर कर देता है और हमें थोड़ा रिलीफ मिलता है। ठीक है, बॉडी ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्ड करती है बाय कफिंग। ठीक है, और दूसरी चीज़ होगी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो जाना। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट दो पार्ट में, अगर दोनों पार्ट में से किसी पार्ट में अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो हम खांसते हैं। ठीक है, और या फिर है फीवर और एलर्जिक राइनाइटिस हो, हमें नाक में नाक बह रही है या फिर किसी चीज़ से एलर्जी है, तो उस टाइम पे भी हमें खांसी आती है। और इनहेलेशन ऑफ इरिटेंट्स, कुछ चीज़ें इरिटेंट्स हो या फिर किसी इरिटेट या फिर हो रहती है, उस टाइम पे गले में कुछ चला जाता है तो भी हमें खांसी आती है। ठीक है, जान लेते हैं दूसरी चीज़ की कफ कितने टाइप्स के होते हैं, टाइप्स ऑफ कफ। ठीक है, जो कि प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव में डिवाइड है। जैसे प्रोडक्टिव मतलब जो कि हमारे एयरवे जो क्लियर कर देती है, इट हेल्प्स टू क्लियर द एयरवे। जो कि हमें सप्रेशन इज हार्मफुल में बी लीड्स टू इन्फेक्शन, अगर ये सप्रेस होगा तो हमारे जो इन्फेक्शन को कॉज भी कर सकता है अगर कफ वहाँ पे जमा रहे। ठीक है, तो इट हैव टू पास द कफ। ठीक है, और नॉन प्रोडक्टिव कफ जो कि यूजलेस होते हैं शुड बी सप्रेस्ड, ये सप्रेस होना चाहिए। जो कि सप्रेस हमारे एंटीटैसिव काम करती है, वो कफ को सप्रेस कर देती है। ठीक है, कुछ एंटी कफ एजेंट्स हैं जो कि कफ को रिमूव करती हैं, कुछ इस प्रकार से ये दी गए हैं, बता देता हूँ। एंटीटैसिव में कफ सेंटर सप्रेसेंट, कफ सेंटर हमारे जो ब्रेन में होता है उसको सप्रेस करता है, उसी तरह से ये हमारे कफ को रोकने में मदद करता है। ठीक है, कुछ है इसके अंदर जैसे कि कोडिंग जो कि बहुत यूज हो जाता है, और फ्लोकोडिन, नोस्कोपिन, डेक्स्ट्रोमोर्फोन, एंटीहिस्टामिन्स एंड बेंजुएट। ये जो केमिकल कंपाउंड है ये यूज होते हैं, एलिमेंट्स वगैरह कफ सिरप के अंदर अलग अलग टाइप से, जो कि हमारे कफ को रिमूव करने में यूज होता है। और दूसरी हो गया फेरेंजल डिमल्सेंट्स, जो कि लोजेंजेस में और लोजेंजेस के फॉर्म में, लिचेंजेस के फॉर्म में और लिक्विड्स में काम आते हैं। लोजेंजेस में मुंह में चबाने के लिए रखते हैं, उसमें म्यूकस को, ये एक तरह से लुब्रिकेंट्स है जो कि हमारे गले को एकदम साफ करता है, लुब्रिकेट करता है। तीसरा है एक्सपेक्टोरेंट्स। ठीक है, एक्सपेक्टोरेंट्स जो कि हमारे म्यूकस को निकालने में काम करता है। जब गले में फंस जाता है म्यूकस, एक तरह का गाढ़ा पदार्थ रहता है जो कि काफ़ी अटका हुआ गले में लगता है, उसको भी रिमूव करता है। जैसे कि सोडियम एंड पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, ये जो सारे जो एलिमेंट्स केमिकल कंपाउंड है इसमें यूज होते हैं। ठीक है, तो चौथा हो गया म्यूकोलाइट्स, जो कि म्यूकस को एक तरह से जो गाढ़ा रहता है उसको पतला करके बाहर निकलने में मदद करती है। ठीक है, इसमें ब्रोमोहेक्सिन, स्टाइलसिस्टीन और कार्बोसिस्टीन यूज होते हैं। ठीक है, ये जो एंटी कफ एजेंट्स है डिफरेंट टाइप के कप्स में, कप सिरप में यूज होते हैं। ठीक है, जान लेते हैं इसकी यूज और डोज। यूज क्या है और डोज क्या है एडल्ट एंड चिल्ड्रन में। एडल्ट में इसका यूज करते हैं 10 mg से 20 mg एवरी 4 आवर में, 4 घंटे के अंतराल में 10 से 20 mg इसका यूज होता है। और 30 mg 6 to 8 आवर में यूज कर सकते हैं, इतनी गैप में हम 30 mg तक यूज कर सकते हैं। और मैक्सिमम डोज इसका है 120 mg, मैक्सिमम डोज 120 mg। उससे ज़्यादा हम ये लेते हैं तो इससे काफ़ी नींद सी आती है, आपने सुना होगा कफ सिरप पीने में, क्योंकि इसके अंदर अल्कोहल पाया जाता है जो कि थोड़ा अमाउंट में रहता ही रहता है। ठीक है, और फॉर चिल्ड्रन
में चिल्ड्रन में बच्चों में देखा है 6 से 11 साल की एज की जो है उसमें थोड़ा एडल्ट से कम हाफ मान लो, इसको हाफ मान लो कि 5 to 10 mg एवरी 4 आवर में हमें 5 से 10 mg लेना है, जो कि बच्चों में लिया जाता है। और 15 से 15 mg एवरी 6 to 8 आवर में 15 mg मैक्सिमम दे सकते हैं। और एक दिन का जो मैक्सिमम डोज इसमें यूज़ करते हैं बच्चों के लिए वो जो कि 60 mg है, 60 mg से ज़्यादा नहीं दिया जाता है बच्चों में। थोड़ा इसके अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड है, ठीक है। और देख लेते हैं कि कफ सिरप तो यूज कर रहे हैं, हमें इसके साइड इफ़ेक्ट भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि इसको जब भी यूज करते हैं कुछ ना कुछ हो सकता है, इसलिए ध्यानपूर्वक हमें इसे लिया जाना चाहिए, ठीक है। कुछ साइड इफ़ेक्ट बता देता हूँ। ब्लड विज़न है, जो कि देखने में थोड़ा सा ब्लरी लगे, धुंधला सा बना है, या फिर डिफिकल्टी का यूरिनेशन, मूतते हुए या फिर पेशाब करते हुए परेशानियाँ है, ठीक है। ड्राउजीनेस एंड डिजीनेस, चक्कर से आना, थोड़ा सा नींद से आना, ये भी हो सकता है। या फिर नोजिया एंड वोमिटिंग, है ना, घबराहट सी या फिर वोमिटिंग से थोड़ी सी लगना। शेकीनेस एंड अनस्टेडी वॉक, हाथ पैर कांपने या फिर थोड़ा सा चलने में दिक्कत होना। स्लोड ब्रीदिंग, सांस लेने में थोड़ी सी ब्रीदिंग तो हमारी स्लो हो जाती है। और अनयूजुअल एक्साइटमेंट, मतलब न चाहते हुए भी कुछ उत्सुक लगना, नर्वसनेस हो जाना, रेस्टलेस मतलब थकावट सा होना। और कुछ इस तरह से साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि कफ सिरप के हो सकते हैं, इसलिए जो भी हमारा प्रिस्क्राइब किया फिर डोज है हमारा उतना ही भी हमको लेना चाहिए। और कुछ इसके कफ सिरप के ब्रांड्स हैं, वो मार्केट में अवेलेबल है, फेमस ब्रांड है, आपने सुना होगा या फिर कई बार लिया भी होगा। कॉपसिल्स हो गया, बेंजीन हो गया, ब्रोकअप हो गया। Thank you so much for the video. If you like this video, like and subscribe, and we will come again with another video.